हेलो फ्रेंड्स, मेरे पास कुछ बासी बची हुई रोटियां हैं और चोखा है और मैं इनसे एक बहुत ही टेस्टी लाजवाब नाश्ता बनाने वाली हूं। आप इसे खाकर कभी सोच भी नहीं सकते कि ये बासी रोटी से बनने वाली डिश है। तो मैंने जब इसे बनाया तो घर पे सभी लोग खाकर कोई पकड़ भी नहीं पाए कि ये बासी रोटी से बनी हुई है। तो आइए देर किए बिना शुरू करती हूँ आज की रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर प्याज ले लिया है और प्याज को छीलकर मैंने धो लिया है और इसे मैंने दो टुकड़ों में काटने के बाद मैं इसे लंबे शेप में काट रही हूँ और इसे एकदम बारीक काटूंगी। एकदम बारीक बारीक लंबे शेप में इसे काट लें। अब देख सकते हैं ये कैसे कटी हुई है और इसे हाथों से मसल कर सभी को अलग कर दें। अब मैंने यहाँ पे गाजर ले लिया है और गाजर को भी आप बारीक बारीक काट लें। जितना बारीक काटेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। तो इस तरह से आप इसे बारीक बारीक करके काट लें। शिमला मिर्च को भी मैं यहाँ पे लंबे शेप में काट रही हूँ। आप चाहे तो जैसे आपकी मर्जी आप वैसे काट सकते हैं। और हरा मिर्च लिया है और हरा मिर्च को भी मैं बारीक बारीक काट लूँगी। यहाँ पर मैंने सारे वेजिटेबल्स को काट लिए हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है और मैंने उसमें 2 चम्मच मैदा लिया है और इसमें हल्का सा नमक मिलाकर इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मिलाते जाएं। एक बार में ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। आप इस तरह से इसे हल्का हल्का डालकर मिलाएं और इसका एक स्टिकी घोल तैयार कर लें। ज़्यादा पतला नहीं, ये गाढ़ा ही रहेगी। इस तरह से आप देख सकते हैं। अगर पानी की ज़रूरत पड़े तो आप और पानी मिला लें। आप देख सकते हैं कि घोल कैसा है। बस ऐसा ही आपको तैयार करना है। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा प्लेट ले लिया है और मैंने बासी रोटियों को भी ले लिया है। अब मैं इसमें से एक रोटी को उठाकर उस प्लेट पे रखकर चाकू की सहायता से 2 टुकड़ों में काट लिया है। तो इस तरह से बराबर बराबर 2 टुकड़ों में काट लें। और यहाँ पर मैंने टमाटो सॉस लिया है और टमाटो सॉस को रोटी के ऊपर चम्मच की सहायता से फैलाकर अच्छे से पूरी रोटी पे अच्छे से लगा दिया है। तो इस तरह से पूरी रोटी पे अच्छे से लगा लें। अब मैंने ये बची हुई चोखा को लिया है और इसे आधी रोटी पर मैंने लगाया है। इस तरह से आप देख सकते हैं। और बाकी आधी रोटी पर भी मैं इसी तरह से चोखा को लगा दूंगी। अब मैंने यहाँ पर कटी हुई सब्जियों को ले लिया है और इसमें सबसे पहले मैं शिमला मिर्च को इन आलुओं के ऊपर रखूँगी। उसके बाद गाजर, हरा मिर्च और अंत में कटे हुए बारीक प्याज को ऊपर से रखें। ये लच्छे जैसे हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं दिखने में भी और खाने में भी। तो इस तरह से इसे रखकर रोटी को आधा भाग को इस तरह से मोड़ दें। देख सकते हैं कितने अच्छे से ये मुड़ गई है और कितना अच्छा इसका शेप हो गया है। अब यहाँ पर जो मैंने मैदा का घोल तैयार करके रखा था, इसे रोटियों के ऊपर इस तरह से फैला दें। जैसे आपको सुविधा हो, चम्मच से या फिर अपने हाथों से भी आप इसे फैला सकती हैं। इस तरह से इसे अच्छे से फैला दें और इसे उलट कर भी दोनों साइड मैदा को अच्छे से लगा दें। यहाँ पर मैं इसे इस तरह से उलट करके अपने हाथों से ही लगा रही हूँ। मैंने यहाँ पे तवा को पहले से ही गर्म करके रखा था और मैं इसमें रिफाइंड का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो तेल, बटर, घी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बचे हुए ही रिफाइंड का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो रिफाइंड भी गर्म हो चुकी है तो मैं उसमें इन रोटियों को इस तरह से रखकर अच्छे से सेक लूँगी। इसे धीमी आंच पर ही सेकूँगी ताकि अच्छे से पक जाए और रोटी बिल्कुल कुरकुरी हो जाए। तो जब ये एक साइड हो जाए तो इसे धीरे धीरे करके इस तरह से पलट लें। पलट कर इसे दूसरी साइड भी अच्छे से सेक लें। और इसे धीमी आंच पर आप सेकेंगे ना तो रोटियां अच्छी से कुरकुर हो जाएगी और तब इसे खाने में और भी अधिक अच्छा बिल्कुल कुरकुरा फ्लेवर आता है। तो इस तरह से आप इन्हें अच्छे से सेक लें और इसे बिल्कुल कुरकुरा करके सेकें। तो यहाँ पर
सिक कर बिल्कुल तैयार है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। इस तरह से आप देख सकते हैं ये कितने टेस्टी लग रहे हैं। और अगर जितने आपको बनाने हो आप बाकियों को भी इसी तरह से करके धीमी आंच पर सेक लें। अब यहाँ पर हमारी बिल्कुल कुरकुरी चटपटी रोटी का नाश्ता बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप इसे किसी भी चटनी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इमली की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो इस तरह से आप इसे बनाकर किसी भी चटनी के साथ खाएं, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। यकीन मानिए कोई पकड़ ही नहीं पाएंगे कि ये बासी रोटी से बनी हुई डिश है। तो इस तरह से बनाकर आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट शेयर कर ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब करें।